फ्रेंड्स, राधे राधे। आज देखिए, आज मैं जो मेरे पार्लर में रेंट में जाते हैं लहंगे, उन्हें आज आप लोगों को दिखाऊंगी। तो आप देखिएगा और देख के कमेंट करिएगा कि कैसे लहंगे हैं मेरे। एक ये है, ये ब्राइड लहंगा है, ब्राइडल के लिए। तो मैं खोल के भी आप लोगों को दिखा दूँ। ये है, इसका ब्लाउज है, ये आप देख सकते हैं। और ये दुपट्टा है, इसका पूरा मैचिंग करते हुए ये हुआ। और दूसरा फिर हुआ, दूसरा ये है, पिंक में है। और ये ब्लैक दिखता होगा आप लोगों को, लेकिन है नहीं, ये ब्लू है, डार्क ब्लू है। तो ये है, ये इसका ब्लाउज है, ये इसका ये एंगेजमेंट के लिए है, सारे मेकअप के लिए। जैसे हल्के में लेना हो तो ब्राइड भी लेती हैं, लेकिन ये ब्लाउज इसका बहुत ही अच्छा है। ये पूरा डिजाइन ब्लाउज में ही था पहले से, बहुत ही प्यारा, पहनने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है। इसका चुन्नी भी बहुत ही प्यारा है। ये है, हल्के पिंक में है, ये भी बहुत ही प्यारा सेट है। ये इसका ब्लाउज है, इसका दुपट्टा है। ये भी एंगेजमेंट में जाता है, हल्दी में भी ले जाते हैं बहुत लोग, क्योंकि इसमें सारे कलर मैच कर रहे हैं। और मेहंदी, हल्दी और एंगेजमेंट तीनों में जाता है ये इसका ब्लाउज है, ये बैक का है, और ये सामने का है। ये इसका दुपट्टा है। तो ये तीनों में जाता है। तो आपको सारे, मतलब अभी इतने लहंगे दिखा दी, फिर और दूसरे वीडियो में दिखाऊंगी। तो इसको ज़रूर बताइए कि कैसा लगा आप लोगों को, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।